हेलो दोस्तों, कैसे हैं सब लोग। हम उम्मीद करते हैं खैरियत से होंगे। लेकिन सर्दी आ गई है, आपका मूड है चाय पीने का, बार बार घर पर कोई चाय बनाने वाली नहीं है, तो आप ऐसा कीजिए, ये मशीन खरीद कीजिए। आप ऑफिस में जाकर भी इसमें चाय बना सकते हैं और शॉप पर भी आप अपने हाथों से मिनट में चाय बना सकते हैं। देखिए, ये मशीन आपको कहाँ पर मिलेगी। ऑनलाइन शॉपिंग करना होगा। ऑनलाइन शॉपिंग करने के लिए लिंक की ज़रूरत होगी। इसकी लिंक हमने आपके लिए ही डिस्क्रिप्शन में दे रखी है। आप जाएं, वहां से क्लिक कीजिए और ये चाय का मिशन खरीद कीजिए और मज़े उड़ाएं, चाय पिए, सब्सक्राइब करते जाएं।